आप कौन है? हम शाही मस्जिद पेश इमाम है। ये रोड जब 4 लेन होगा और रोड के बीच में अगर मंदिर आएगा, मस्जिद आएगा या किसी का घर आएगा तो उसे तो तोड़ना ही पड़ेगा मजबूरन। जी ठीक है सर, तोड़ना पड़ेगा, लेकिन सर तो जो तोड़ने के लिए कोई जो है कानून नियम तो होता है सर, अदालत तो होती है, कोर्ट का फैसला तो होता है आखिर। तो कोर्ट का सर कोई नोटिस नहीं है, ना सिविल कोर्ट का कोई नोटिस है, ना कोई हाई कोर्ट का कोई नोटिस है, कोई नोटिस नहीं। उत्तर प्रदेश का जो बुलडोजर है वो किसी कोर्ट का नोटिस नहीं मान रहा है। नहीं मान रही सर।